ये देखिए दोस्तों, ये टेबल फैन आया है हमारे पास कोरियन इलेक्ट्रिक का। लेकिन ये फैन आवाज़ आ रहा है, ये आवाज़ सुनिए। सबसे पहले हम ये खोलेंगे। ये जो है ये इस तरह से सीधा घूमेगा तो खुलेंगे। ये खोल दिए, फिर ब्लेड को निकालना है, फिर इसे खोलना है। फिर जाली निकालना है। ये सब इसी के अंदर ही रख देना है, जो घूमेगा नहीं, इसीलिए। अभी इसका जो लॉक है, पहले 4 लॉक खोलना है। यहाँ पे 2, नीचे 2 दिया हुआ है। उसके लिए टेस्टर लेना है। ये जो है यहाँ पे डाल के नीचे करोगे, आराम से करना है वरना टूट सकता है। ये देखिए सब खुल गया। ओहो, ये देख सकते हो, ये सब जो है इसका खुला हुआ है, इसी कारण हो रहा होगा। हाँ, ये जो आवाज़ जो आ रहा था, ये देखिए। इसे भी लगाएंगे, उससे पहले एक बार खोला है तो ऑयलिंग भी कर देंगे। अभी गर्मी का सीज़न है, क्योंकि और भी चलने वाला है, तो बेहतरीन यही होगा। उससे पहले ये जो नट दिया है ये खोलना है। ये खोल देंगे तो ये भी निकाल सकते हैं। देखिए, ये निकल गया। ये ऑयल है हमारे पास, इसे हम ऊपर से ही डाल देंगे इजीली। तो फ्री है, वैसे लेबले भी इतना ये देख रहे हो नहीं है। ऑयल इसके पीछे आप डाल दीजिए। अंदर से भी होगा डालना पॉसिबल, तो आप डाल दीजिए। फ्री तो है। अभी इसका 3 नट चाहिए हमें, देखते हैं 3 नट निकालना पड़ेगा कहाँ। ये आपको अगर देखना है तो ये देखिए, ये देखिए यहाँ पर छोटा सा छेद दिया, इसमें ऑयल डालना है और इसका इस तरह दिया है, ये देख सकते हो। ये जो हॉल है इसी में ऑयल डालना है, बाकी किसी जगह नहीं देना है। ये स्क्रू लगा दिया, इधर भी इधर भी। ये सीधा रखते हैं, बाकी हॉल मैच नहीं कर रहा है, तो एक ही हमने लगाया है। अब हमारा पंखा बन गया, फिट करेंगे हम। सबसे पहले जो कवर है, ये सब लॉक बराबर से फिट करना है। फिर ये जाली है, इसे थोड़ा सफा कर देंगे। जाली हमने सफा कर लिया लगभग, देखो। ये पूरा कहीं अला से उठছে, উঠি পড়ছে।
এটা তো আমি বিকাল 7টায় বসতো না এবং সাফা করতে পারি নিজে করে আনতে পারি हमारा फैन रेडी हो गया। ये 1 नंबर, ये देख सकते हैं 2 नंबर, ये 3 नंबर। ये देखिए अभी कुछ आवाज़ भी नहीं है, मज़े से चल रहा है। अभी सीरीज में रखा हूँ। ये देखिए बल्ब जल रहा है। अब इसे डायरेक्ट करके एक बार देखते हैं। ये डायरेक्ट स्विच मारा, अभी फैन में कुछ आवाज़ भी नहीं आ रहा है। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। थैंक यू वेरी मच। नेक्स्ट वीडियो के लिए